हेलो गाइस, एक और वीडियो में स्वागत है। तो चलते हैं अपनी पोखलाई लेके आज हैवी एक्सकैवेटर, क्योंकि आज हमें पत्थर तोड़ने का काम मिला है। तो हम जा रहे हैं सीधा पत्थर तोड़ने, क्योंकि सामने डॉट का निशान दिखाई दे रहा होगा, यही तोड़ना है। और ये काम बहुत मुश्किल हो सकता है, क्योंकि ये लेवल काफ़ी हार्ड है और इसमें ब्रेक बिल्कुल भी नहीं लग रहे हैं। जैसे ही मैं आगे कर रहा हूँ तो आगे भाग जा रही है, पीछे कर रहा हूँ तो पीछे भाग जा रही है, जैसे कुछ बन ही नहीं रहा है इस मशीन का। और आज हमारी मशीन कितनी प्यारी लग रही है, क्योंकि हमने धुल रखी है, बढ़िया चमका रखी है कपड़ा मार के। और ये देखो सीधी यहाँ पे घुस गई। मैं सोच रहा था आगे जाएगी, देखा ऐसे ही चल रहा है इसका ना। दो ऑप्शन और आ गए हैं मेरे को इधर उधर करने के लिए ना, क्योंकि मैं हैवी ड्राइवर बन गया हूँ तो लेवल हैवी हो चुकी है। तो अब मुझे इन पत्थरों को तोड़ना है और इससे पहले सेटलमेंट करके बैठाना पड़ेगा। टाइम तो लगता ही है गाइस, क्योंकि काफ़ी बड़ी मशीन है। तो चलो तोड़ते हैं इसे। अब टूटेगा नहीं टूटेगा, पीछे करता हूँ, शायद सही जगह आ जाए। बिल्कुल सही जगह आ गया, देखा कैसे गाड़ी में घुसे जा रहा, मगर जो सही जगह है वहाँ पे नहीं लगेगा। एक साइड से उठ गई मशीन, क्या करूँ अब, जल्दी से इसे सेट करता हूँ। तो गाइस ये देखो, मैं जल्दी से कर रहा हूँ इसे, मगर मैं कोशिश तो कर रहा हूँ, पर ये जो है ना मशीन पीछे भाग रही है, तो मुझे इसे तोड़ना